इस बंदर ने 9 साल तक रेलवे में काम किया, पर लास्ट में जो हुआ उसे सुन के आप हंसते हंसते रो दोगे। ये है जेम्स वाइट, जो कि रेलवे लाइन में काम करते थे, पर ट्रेन के एक डब्बे से दूसरे डब्बे पर कूदना इनकी आदत बन चुकी थी और इसी आदत की वजह से वो एक दिन ट्रेन से गिर गए और उनके दोनों पैर कट गए, जिसकी वजह से उनको काम करने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही थी। पर उनके दिमाग में एक दिन असिस्टेंट हायर करने का आइडिया आता है। वो असिस्टेंट को हायर तो कर लेते हैं, पर वो भी बंदर को। उनके साथ रहते रहते अब वो बंदर सारा काम सीख गया था, जैसे कि ट्रेन के आने पर ड्राइवर को चाबी पकड़ाना और जेम्स की उंगली के इशारे पर लीवर को खींचना। इन सारे कामों को उस बंदर ने 9 साल तक किया और कभी एक गलती भी नहीं की। उसको सैलरी तो नहीं मिलती थी, पर जेम्स उसे वाइन पिलाता था। पर 9 साल बाद उसे ट्यूबरक्लोसिस हो गया और वो जेम्स को अकेला छोड़ के चला गया।